दोस्तों, कैसे हैं आप। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल जीवन की बातें। सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल बटन पे प्रेस कर दीजिए फॉर माय नोटिफिकेशंस। आज मैं आपके सामने लेकर आई हूँ बच्चों की मोस्ट कॉमन प्रॉब्लम, कफ एंड कोल्ड। कफ एंड कोल्ड से जो भी प्रॉब्लम होती है बच्चों को, तो बच्चे बहुत परेशान हो जाते हैं और बच्चों के साथ साथ उनकी माँ भी परेशान हो जाती है। तो दोस्तों, मैं आपको बताना चाहती हूँ कि छोटे बच्चे जो इन्फेंट होते हैं और बड़े बच्चे 3 या 4 साल के बच्चे जो होते हैं, उनके लिए आप कफ एंड कोल्ड में आप क्या कर सकते हैं विद एनी होम रेमेडी। होम रेमेडी से आप इजीली उनका कफ एंड कोल्ड दूर कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहला नुस्खा जो मेरा मैं बताती हूँ, अजवाइन की पोटली, जो कि आप एक इन्फेंट को भी दे सकते हैं। छोटे से छोटा बच्चा, अगर 3 या 4 दिन का भी बच्चा, उसको भी अगर बलगम जम गया है या कफ हो गया है, तो उसके लिए आपको कैसे अजवाइन की पोटली बनाकर उसके पास रखनी है। तो सबसे पहले मैं बताती हूँ कि आप कोई भी ऐसा एक हैंकी लेकर उसमें आप, या फिर आप कॉटन का हैंकी ले सकते हैं, या आपके पास एक कोई चुन्नी हो पुरानी, उसका आप बना सकते हैं। कॉटन की चुन्नी हो उसका आप ऐसा एक पीस काट लीजिए, या कॉटन का हैंकी भी चल जाएगा। तो उसके बाद आपको क्या करना है, अजवाइन लेनी है। अजवाइन को हमने भून लिया है, ये देखिए, अजवाइन को हमने तवे पर, गरम तवे पर डाल दिया है और भून लिया है। और अजवाइन को हमने, भुनी हुई अजवाइन को इस कॉटन की कपड़े पे हमने डाल दिया है और इस तरह से हमने उसकी ये बांध के इसकी पोटली बना ली है इस तरह से। इस तरह से हम पोटली इसको बना लेंगे। जो अजवाइन जहाँ पर है, भुनी हुई अजवाइन, वहाँ पर आप देख सकते हैं कि ज़्यादा वो नहीं होंगी लेयर्स कपड़े की, तो जिससे खुशबू, बस ये पोटली आपको बच्चे की नोज़ के पास रख देंगे, जिसकी स्मेल से वो उसका बलगम भी पिघलेगा और उसकी कफ और कोल्ड में आराम आएगा। ये पोटली आप बच्चे इन्फेंट से लेके बड़े तक रख सकते हैं। जैसे आपका बच्चा 2 दिन का है, 3 दिन का है, पैदा होते ही बच्चों को कफ एंड कोल्ड हो जाता है, तो उसके लिए आप ये रख सकते हैं। नेक्स्ट, आप ये 3 या 4 साल के बच्चे के साथ भी रख सकते हैं। इवन आप ये सर्दियों में बनाकर ही रख लीजिए और उसके बेड पर हमेशा ही रहने दीजिए। रात को सोते टाइम अगर आप इसकी नोज़ के पास ये रख देंगे तो बच्चे को सुबह तक काफ़ी आराम मिल जाएगा। तो ये था मेरा पहला टिप। नेक्स्ट टिप मैं बताती हूँ कि अप्लाई देसी घी। देसी घी, जो काऊ का देसी घी होता है, उसमें आप नमक मिला लीजिए और उसको हल्का सा गर्म कर लीजिए, जितना भी बच्चा आपका सहन कर सके। वार्म कर लीजिए, बहुत गर्म नहीं करना है, पकाना नहीं है, बहुत हल्का सा देसी घी गरम कर लीजिए और उसमें नमक डालकर बच्चे की चेस्ट, बैक एंड नेक पे, छाती पे, कमर पे और उसके गले में उससे थोड़ी हल्के हल्के हाथों से बहुत मसाज कर दीजिए। ये टिप आप 4 या 5 महीने के बच्चे पर कर सकते हैं। इवन आप अगर 3 महीने के बच्चे पे भी करेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बस आपको इतना ध्यान रखना है कि देसी घी ज़्यादा गर्म ना हो, बिल्कुल हल्का सा गर्म हो, जिससे बच्चा सहन कर सके। जितना बच्चा सहन कर सके अपने हाथों पे लगाकर फिर बच्चे की बॉडी पर लगाइए। उसके बाद मैं नेक्स्ट टिप आपको बताती हूँ। नेक्स्ट टिप आपका ये है कि आप बच्चे को स्टीम दे सकते हैं। अगर बच्चा थोड़ा बड़ा है, जैसे कि बच्चा अगर 2 साल से ऊपर का है, तो आप बच्चे को स्टीम दे सकते हैं। स्टीम देने के लिए आप क्या करना है, जैसे हम लोग बड़े स्टीम लेते हैं, तो हम लोग तो अगर गैस पे पतीले में पानी भर के उससे स्टीम ले लेते हैं, लेकिन बच्चे के साथ आप ऐसे नहीं कर सकते, क्योंकि बच्चे का हाथ जल सकता है गर्म पतीले से। तो उसके लिए आपको क्या करना है, मार्केट में एक स्टीमर आता है, स्टीमर में पानी गर्म कीजिए, बच्चे सो रहा है उसके पास वो स्टीमर रख दीजिए ऑन करके, और उसकी स्टीम उसकी नोज़ में जाएगी। स्टीम वाले पानी में आप थोड़ी लौंग और सौंफ डाल सकते हैं, या आपके पास अगर विक्स बेबी रब है तो वो थोड़ी सी, बहुत थोड़ी सी उसमें अंदर डाल दीजिए, तो उसकी ही स्मेल स्टीमर से आएगी। या फिर अगर बाथरूम में गीज़र ऑन करके आप बाल्टी में पानी चला दीजिए या शावर चला दीजिए, तो बाथरूम में स्टीम हो जाएगी गर्म पानी की, और आप उसको लेकर थोड़ी देर बाथरूम में लेकर खड़े हो जाइए। तो उससे स्टीम से बच्चे का कफ पिघलेगा, कफ में आराम मिलेगा। थर्ड टिप मैं आपको बताती हूँ,
वार्म मिल्क, यस, गुनगुना गुनगुना दूध दीजिए हल्दी वाला। अगर आप बच्चे को प्लेन दूध दे रहे हैं तो प्लेन दूध बिल्कुल भी मत दीजिए कफ में, कफ और बढ़ेगा, कफ और बढ़ेगा, जिससे कि बच्चे को परेशानी होगी। प्लेन दूध से, प्लेन वाइट दूध आप बिल्कुल मत दीजिए, या तो उसमें आप इलायची मिला के दीजिए या फिर हल्दी वाला दूध इज़ बेस्ट। हल्दी वाले दूध से कफ एंड कोल्ड में बहुत आराम मिलता है, उसमें एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जिससे वो इन्फेक्शन को दूर करता है। तो हल्दी वाला दूध आप बच्चे को दे दीजिए। 1.5 साल का बच्चा है या 1.25 साल का बच्चा है, बॉटल से दूध पीता है, तो उसके में ज़रा सी हल्दी डाल दीजिए, 1 पिंच। अगर आपके पास पिसी हुई हल्दी है तो वो डाल दीजिए, अगर आपके पास कच्ची हल्दी है जो कि अदरक जैसी आती है वो उसको घिस के दूध में पका के छान के वो दे दीजिए, तो बच्चे को बहुत आराम मिलेगा। प्लेन दूध बिल्कुल मत दीजिए अगर उस बच्चे को कफ एंड कोल्ड हो रहा है, उससे और बढ़ेगा। नेक्स्ट टिप मैं आपको बताती हूँ कि आप शहद में अदरक और तुलसी पका के, तुलसी का रस और अदरक को पका के शहद में उसको आप चटा दीजिए, उससे भी बच्चों को कफ एंड कोल्ड में बहुत आराम मिलेगा। नेक्स्ट टिप बताती हूँ कि बच्चों को ठंडा पानी बिल्कुल मत दीजिए, फ्रिज का तो भूल ही जाइए कफ एंड कोल्ड में। और अगर आप नॉर्मल वाटर भी दे रहे हैं तो कोशिश कीजिए बच्चे को गुनगुना पानी करके दीजिए, वार्म वाटर, जिससे बच्चे की कफ में आराम आएगा। अगर आप नॉर्मल पानी देंगे तो कफ थोड़ा बढ़ सकता है। कोशिश कीजिए बच्चा गर्म पानी पिए। अगर स्कूल जाता है बच्चा तो उसको भी आप बॉटल में गर्म पानी करके दे दीजिए, तो बच्चा स्कूल में तो पानी पी ही लेगा, जैसा भी होगा उसको पीना ही होगा। तो स्कूल में वो अगर सारा दिन गर्म पानी पिएगा तो उसके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। छोटा बच्चा भी 6 महीने से ऊपर का है तो उसको आप वार्म वाटर दीजिए। तो ये थे दोस्तों आज बच्चों के लिए कफ एंड कोल्ड, जो कि बहुत सी लेडीज़ को प्रॉब्लम होती है कि हम बच्चे को दवाइयाँ। तो ये थी हमारी वीडियो आज बेबीज़ के कफ एंड कोल्ड की प्रॉब्लम्स को लेके कि आप क्या होम रेमेडीज़ अपना सकते हैं, क्योंकि बच्चों को एलोपैथिक दवाइयों से दूर रखिए। एलोपैथिक दवाई तुरंत फ़ायदा तो करेंगी लेकिन वो जड़ से बेबीज़ की प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं करती है। तो आज की वीडियो मेरी यहीं तक थी, जल्दी आऊँगी नेक्स्ट वीडियो लेके। थैंक यू।